I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Clippings hai, and I am going as usual catching my gym, and Monday in logo ka matlab rehta hai. Abhi jo dikhai de raha hai ek din baad ka matlab, this is Wednesday. I need to go school for inform some important message regarding my son. Aur isko dekhiye, bete ko dekhiye, ghar pe baith ke padhai kar raha hai aur mujhe early morning nikalna hai. तो बस वही हम जा रहे हैं, और क्या है क्या नहीं है आगे व्लॉग में आप लोगों को पता चलेगा. तो देखते रहिए मेरा ये वाला व्लॉग, थोड़ा बहुत सैडी सैडी लगेगा, लेकिन कोई बात नहीं, इट्स ओके. लाइफ इज़ गॉन, एवरीथिंग नॉट कंट्रोल इन आवर हैंड. तो अभी हम बहुत ही जल्दी में जा रहे थे, टेंशन था. और ये देखिए, अभी हम ऑटो पे चढ़ गए, मेरे फेस पे एक अलग सा, मतलब हम चुप हो जाते हैं जब लाइफ पे थोड़ा बहुत टेंशन अराइज होता है, स्ट्रेस आता है, तो मुझे सोचना पड़ता है कि ये सब चीज़ से कैसे हम ओवरकम कर सकते हैं. तो अभी हम वापस आ रहे हैं, क्योंकि जिस पर्पज़ पे गए थे वो पर्पज़ फुलफ़िल हुआ नहीं. Have some certain moment which is really very unpredictable for us. Khas karke those people are single living parents like me, so it's really challenging. Suddenly my son have some infection. It's appear from the outside. Doctor said yesterday last night evening I was go through our doctor, nearby doctor. So he prescribed for meditation 4 days, 5 days or 7 days, according my way. I have checked, if 4 days all the things have gone, means all the infection cured, then need only 5 days to take the rest and after submit the feedback towards doctor. And now this time I have to pay my rent. I need to submit the money in my bank account, and over that I have to pay my rent. Although in my school, not my school, my son's school, I need to inform them, I was visit that place in my son's school. There have any diary, in the diary there have not a single time mentioned at all. Although they are telling another time, this time teachers are not willing to entertain, leave the classes and all. So I don't know if any emergency occurred, any kind of, life is very unpredictable, no. If any kind of emergency occurred, then on that particular reason, what else? So it's depend. I don't argue with all these issues, because any private school, they have maintained their own rules and regulation, which is not mentioned or not written at all. So please be careful, parents, while you submit your child or take admission any kind of private school, beware with these kind of hassle and all. So everybody have 24 hours in their days.
parents, that doesn't mean ke 24 hours means 48 hours. They are ignoring to give the mating permission and all, whatever the things. Although I need to go again. And another more thing, my son, they have carried another boy's book. Kisi dusre boy ka book uske matlab pass aa gaya, wo bhi submit karna hai. To ye sab hassle jhelte hue aur uske beech ek consistency maintain karte hue video banana, har roz ka jo life hassle hai usme hi bas matlab hum involve hote hi jate hai. Jitna sochte hai ki nahi involve nahi honge, lekin agar aap jo bhi hai, those are father and mother, they can realize that things so well. कि एक हद तक जाके बच्चों के लिए कॉम्प्रोमाइज़ करना ही पड़ता है. ये ना तो दुनिया समझेगा, ना तो दोज आर ग्रोन अप बच्चा, वो लोग कभी भी समझ पाएगा नहीं. वो लोग जब मतलब मम्मी पापा हो जाएगा मे बी तब जाके वो लोग समझेगा. लेकिन पहले के टाइम पे होता क्या था, घर में बहुत सारे मतलब कैंडिडेट होते थे, आज भी होते हैं जॉइंट फैमिली में, लेकिन मेरे तरह जो लोग अकेले सर्वाइव कर लेते हैं, तो वो लोग कैसे मतलब अपने हैसल्स को कैसे आउटसोर्स कर सकते हैं. ये जो हैसल है बेटे का, एक तो इन्फेक्शन है, घर में मुझे टेक केयर करना पड़ रहा है, हर एक चीज़ अलग से रखना पड़ रहा है, ऊपर से बाहर का जो सोसाइटी वाला जो एटिकेट है वो भी मेंटेन करके चलना पड़ रहा है, इस बीच खाना, फिर हम लोगों का जो लाइफ स्टाइल है, सब कुछ इसमें इन्वॉल्व होते जाता है. और इस बीच आपका जो लाइफ का गोल है, जो मोटो है, हर रोज़ का जो छोटा छोटा एक अचीवमेंट रहता है, वो कहीं ना कहीं से इफेक्टेड हो ही जाता है. लोग कितना भी बोल दे, कितना भी वीडियो बना दे, कैसे कर पाते हैं मुझे तो नहीं पता. इफ़ यू पीपल हैव एनी एडवाइस देन लेट मी नो इन माई कमेंट सेक्शन. प्लीज़ थोड़ा सा एडवाइस कर देना. आज का डे हम ये सब हैसल से ही स्टार्ट कर रहे हैं. जस्ट नाउ आई हैव टेक द बाथ, बेटे के स्कूल गए थे, कोई काम वाम हुआ ही नहीं, बेकार में गए थे, फिर मुझे कल जाना पड़ेगा अर्ली मॉर्निंग. इस बीच मेरा हो रहा है क्या, हम सोचे थे कि जिम में जो जाते हैं वो भी मेरा ऑप्ट हो रहा है. अगर जिम एक्सरसाइज ऑप्ट होता है, मेरे घर से मेरे एक्सरसाइज का जो सेंटर है थोड़ा बहुत डिस्टेंस में है, तो वो जब ऑप्ट होता है तो उसमें थोड़ा बहुत तो बॉडी माइंड पर इफेक्ट आता ही है, और उसके साथ साथ ये सब इफेक्ट. आप में से अगर कोई ये सब झेल पाते हो तो प्लीज़ मुझे सजेस्ट करना कैसे झेल लेते हो, तो हम भी वैसा ही फॉलोअप रखेंगे, वैसा ही करने की कोशिश करेंगे. मतलब गए कोई काम नहीं हुआ, फिर कल का दिन वही सेम काम के लिए जाना पड़ेगा, और दूसरों को मतलब सामने वाले आपका टाइम का कोई मोल नहीं देने वाले. खैर अभी सवेरे बेटे को ब्रेकफास्ट दे दिए थे, अभी हम ब्रेकफास्ट करने वाले हैं. तो हम ये बाल जो है हम फ़ैन ऑफ करके आप लोगों से बात कर रहे हैं, फ़ैन का आवाज़ आता है. अभी मेरे पास माइक है नहीं तो ओवर द फोन बात कर रहे हैं फ़ैन ऑफ ही करके. तो अभी आई नीड टू टाई अप माई हेयर एंड देन आई यूज़ टू गो टू किचन. टू मच बाहर ह्यूमिड है, हॉट एंड ह्यूमिड, क्योंकि बारिश एक बार हो रहा है एक बार बंद हो रहा है. सो चलिए आज का दिन ऐसे ही आगे बढ़ते हुए, अभी हम ब्रेकफास्ट बनाएंगे, मेरा जो हर रोज़ का ब्रेकफास्ट होता है हम वही लेंगे, फिर उसके बाद बेटे के लिए खाना बनाएंगे, और आप लोगों से डिस्कस करेंगे कि बच्चे लोगों का ऐसे सीजनल इन्फेक्शन हो जाता है तो इसमें हम लोग क्या क्या प्रिकॉशन ले सकते हैं. दिस इज़ 1 लीटर ऑफ बॉटल, ये मेरे सिस्टर इन लॉ मुझे गिफ्ट किए थे. आई एम सो हैप्पी विद दिस एंड थैंक्स टू माई सिस्टर इन लॉ. अगर वो मेरे ये व्लॉग देखेगा तो उसको पता चलेगा. तो इसमें हम हर रोज़ का जिम का जो है वाटर इंटेक करके लेके जाते थे. आज हम रेडी ही थे जाने के लिए लेकिन सवेरे हो नहीं पाया. ओके कोई बात नहीं. नाउ जस्ट गुड आफ्टरनून, क्या ही बोले, बेटा इधर सो रहा है. उसका तबीयत मतलब आफ्टर मंडे वाइल कमिंग फ्रॉम द स्कूल आई डोंट नो व्हाट काइंड ऑफ इन्फेक्शंस अराइजिंग. तो टीचर लोगों को चाहिए कि जो जो बच्चे को अभी नाउ दिस सीजन गोइंग ऑन दैट पॉक्स एंड ऑल इन्फेक्शन बच्चे को कभी भी हो सकता है, दैट डजेंट मैटर. मैटर इज़ देयर, हम लोग अगर बड़े हैं तो उन लोगों को सेपरेटली बिठाना चाहिए, है ना. तो उसके पीछे जो बच्चा बैठा था, मेरे बच्चे बोल रहे हैं कि उसका चिकन पॉक्स मतलब हुआ था, तो वो क्योर होके आए होंगे स्कूल में. तो खैर जो भी है, इसका मंडे के बाद से, स्कूल से आने के बाद से इसका मतलब इन्फेक्शन स्टार्ट हो चुका था. तो आज हम डॉक्टर के पास, कल पूरा एक दिन वो रेस्ट किए, हमको पहले मतलब ऑब्जर्व करना था क्या है क्या नहीं है, तो कल पूरा दिन रेस्ट किए और आज वेडनेसडे है. अभी बच्चा सो रहा है तो खाना भी नहीं खाया दोपहर का, मतलब जो खाना होता है. तो अभी हम खाना बनाने के लिए मतलब गए. चलिए आप लोगों के साथ हम रेसिपी शेयर कर देते हैं कि अभी हम क्या क्या खाना बनाए हैं. तो इधर हमें बिठा दिए दाल चावल ऐसे, इसमें सॉल्ट ऐड किए और इसके साथ साथ थोड़ा सा आपका जीरा पाउडर और इलायची पाउडर ऐड करके ये हम बना रहे हैं. हम थोड़ा सा इसमें घी ऐड कर देंगे तो ये वाला इसका खिचड़ी टाइप ऑफ हो जाएगा. तो मेरा जो है, रुकिए हम इसको थोड़ा सा लेस कर दें. इधर हम पनीर बनाएं, ये पनीर मेरा 2 डेज़ चला जाएगा. इधर हम मेरे वाला पनीर बनाएं, इधर हम 2 ब्रेड ले लिए और इधर हम कॉफ़ी रखे हुए हैं. कॉफ़ी मतलब किचन में काम करते हुए ही हम लिए थे.
और इधर हम इसका दूध बनाएं, बेटे के लिए दूध बनाएं। और बेटे का जो पनीर है इसमें हम जीरा पाउडर ऐड किए, क्योंकि जीरा पाउडर बॉडी को ठंडक करता है। अभी जो मतलब इन्फ्लेमेशन बोला जाता है उसमें जीरा पाउडर ऐड करने से बहुत ही अच्छा रहता। सिट्रैक टोटली अवॉइड करना है, सिट्रैक नहीं देना है बच्चे को। तो बस इसको हम मतलब खिचड़ी के ऊपर स्प्रेड कर देंगे। बच्चे का कुछ होता है तो कोई भी मम्मी का मतलब सांस ही तो रुक जाता है। स्कूल में हम देखे हैं सबका इम्यूनिटी सिस्टम अलग रहता है, लेकिन प्रिकॉशन तो लेना पड़ता है। अगर आप लोगों के पास कोई भी मेडिकल आ रहा है, मेडिकल सर्टिफिकेट कोई भी सबमिट कर रहा है, तो एटलीस्ट 3 डेज थोड़ा सा अलग से बिठाओ बच्चे लोगों को, ताकि हम सभी मतलब क्यों रह सके। पता नहीं इसके पीछे बैठा था। और अभी जो सीज़न चल रहा है अभी तो मतलब घर वाले फैमिलीज ऑल आर टेलिंग के इसको मास्क पहना के ही स्कूल में भेजा करो, मास्क ऑल टाइम पहन के रहेगा। मास्क पहनना नहीं चाहते मेरे बेटे, उसका सास बोलते हैं कि प्रॉब्लम होता है मास्क ज़्यादा देर पहन के रखने से। लेकिन क्या करें, हम बोलेंगे कि मास्क पहनोगे फिर जब प्रॉब्लम होगा तो ओपन कर देना। और मेरे बेटे का भी मतलब गलती तो है ही, टिफ़िन टाइम में ठीक से अगर टिफ़िन लेता है बच्चा तब जाके मतलब सब कुछ सही रहता है। ये बंदा 2-3 दिन से टिफ़िन ही नहीं ले रहा था, ये भी एक कॉज हो सकता है, पता नहीं क्या है। खैर इसको अभी सफ़र करना पड़ रहा है, और इसके साथ साथ मेरे तो नींद ही उड़ जाते हैं जब इसका कुछ होता है। पहले सोचते थे कि ये सब शेयर करके क्या फ़ायदा, मतलब इंसान ठीक हो जाएगा, वीडियो में रह जाएगा, लेकिन अभी ऐसा हो गया ना, आप लोगों के साथ अगर शेयर नहीं करेंगे तो मुझे लगता है कि कुछ मतलब, इसलिए हम शेयर कर लेते हैं। फिंगर क्रॉस, आप लोग भी दुआ कीजिएगा मेरा बच्चा बहुत जल्दी मतलब ठीक हो जाए। पता नहीं, हम जब टीचरी में थे तब भी मेरा एक मतलब सवाल रहता था कि दोस्त और मम्मी, दोस्त मदर और टीचर, उन लोगों का क्या कोई फीलिंग्स नहीं होता है? जितना भी आप कॉर्पोरेट सेक्टर में जॉब कर लो, इसके वजह से भी है, मुझे जॉब ना बिल्कुल पसंद नहीं है। मुझे एकदम से इमोशनलेस, जहाँ पे बस मतलब पॉलिटिक्स ये सब चलता है। और खास करके आप लोगों को तो पता ही है, अभी कुछ छुपाने का है नहीं, वेस्ट बंगाल और कोलकाता का जो हाल है, हमेशा चारों तरफ पॉलिटिक्स, मुझे बिल्कुल ये सब अच्छा नहीं लगता। मुझे लगता है कि इंसान का अगर क्वालिटी है, इंसान अगर नॉलेजेबल है, इंसान अगर कम टाइम में कोई काम कर सकता है, तो उसका इवैल्यूएट करना चाहिए, उसका वैल्यू देना चाहिए, मुझे बस यही लगता है। लेकिन इतना ज़्यादा पॉलिटिक्स क्या ही बोले। इसको अभी उठाएंगे, और हाँ, मुझे तो इसमें थोड़ा सा पानी डालना है, और इसके साथ साथ थोड़ा सा मुझे इसमें वो क्या बोले, घी भी ऐड करना है। इसको हम 500 करके पका रहे हैं। I really don't know. ये वाला हम घी डालने वाले हैं। बस इतना सा ही दे देंगे। सो या दैट्स इट फॉर टुडेज दिस व्लॉग। इस व्लॉग में हम जो जो सेगमेंट पे आप लोगों से बात किए, पहले सोच रहे थे कि कटअप कर देंगे, आफ्टर दैट आई थॉट इट्स ओके फॉर मी एंड इट्स ओके फॉर आस एक्सेप्टेबल, बिकॉज सिचुएशन वाइज इंसान का डिफरेंट काइंड ऑफ माइंड सेट हो जाता है, एंड आफ्टर दैट वी कैन डेवलप अवर माइंड सेट एंड क्योर फ्रॉम दैट पर्टिकुलर सिचुएशन। हमको लगा था कि बेटे का क्या हुआ है क्या नहीं हुआ है, वो इन्फेक्शन जो है, हम पहले सोच रहे थे, एक तो है इम्यूनिटी सिस्टम बॉडी का लो होने से होता है। आप अगर टाइम में खाना नहीं खाओगे और हेल्दी लाइफ स्टाइल, डिसिप्लिन लाइफ स्टाइल आप अगर लीड नहीं करोगे, तो यू हैव टू फेस ऑल दिस टाइप ऑफ थिंग्स। सो ये जो हैंड फुट माउथ का, ये जो हमको मतलब पता चला अभी ऑब्जर्वेशन माई चाइल्ड आफ्टर डिस्कस विद द डॉक्टर एंड इधर उधर का जितना भी सर्वे हुआ है, हम सबसे मतलब जो भी इन्फॉर्मेशन मुझे मिला, तो मुझे लगता है कि जो प्रिकॉशन है, क्या ट्रीटमेंट है, ये तो आप लोगों को गूगल करके पता चल ही जाएगा। हैंड फुट माउथ का बेसिकली मतलब बोला जाता है या देखा जाता है, अगर मार्केट आप सर्वे करोगे तो 10 ईयर्स के बच्चे को ही मतलब मोस्ट ऑफ द 10 ईयर्स का बच्चा इस ये वाला चीज़ से इफेक्टेड होता है। हो सकता है पहले का दिन में हम लोगों का भी हुआ है, लेकिन हम लोग उतना मतलब नहीं देखते थे उतना, मतलब ठीक है चलो हुआ सो हुआ, तो इट्स ओके क्योर। बट आफ्टर कोरोना के आने के बाद और जाने के बाद, पीपल आर गेटिंग सो अवेयर कि कुछ हो रहा है, क्या हो रहा है, कहाँ से हो रहा है, ये तो एक माइंड पे चलता ही रहता है। तो हैंड फुट माउथ वाला जो इन्फेक्शन का हम बात कर रहे हैं, इसमें जो एनिमल से ही इफेक्टेड होते आता है, अब बच्चे लोगों का होता है ना कि रोड चलते हुए एनिमल के पास जाए, थोड़ा सा उसको देखे, घर पे जो एनिमल्स रहता है कि आप ये मान के ही चलो कि वो लोग वैक्सीनाइज्ड होता है, वैक्सीन देके क्योर करके टेक केयर किया जाता है एनिमल्स का, लेकिन
रोड पे जो एनिमल्स रहता है तो उसका तो इतना ज़्यादा कुछ नहीं होता है, तो हो सकता है उसमें से हो, बच्चा है, क्या है, कहाँ से आया है, ये तो हम सही से बोल नहीं पाएंगे। लेकिन जो हम लोग एज अ पेरेंट्स जो कर सकते हैं, एक तो जो बच्चा है उसके एज, हाइट, बॉडी वेट, इस हिसाब से बॉडी का इम्यूनिंग जो पावर है, इम्यूनिटी सिस्टम है, उसको मतलब ठीक बैलेंस करने की कोशिश करना चाहिए डेली डिसिप्लिनाइज लाइफस्टाइल से अलोंग विद द प्रॉपर फूड, प्रॉपर डाइट से। और एक चीज़, स्ट्रेसफुल लाइफ, ये तो है, देखिए लाइफ में स्ट्रेस भी है और सब कुछ ही है, तो माइंडफुलनेस जो बोला जाता है, माइंडफुलनेस हमेशा वी हैव टू लर्न द फ्रॉम द सिचुएशन एंड मेक श्योर अबाउट अवर माइंडफुलनेस। इसमें जो फीवर था ये मेरे बेटे को नहीं आया है, और 2 to 6 days का गूगल, अकॉर्डिंग टू गूगल वाइज 2 to 6 days का ड्यूरेशन बोला जा रहा है। कुछ कुछ में हम देखे हैं कि 7 to 10 days का बोला जाता है, और डॉक्टर मेरे बच्चे के लिए जो बोले कि 4 days के अंदर ही ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो आज मेरा 4th day है जब हम ये वीडियो एंड करने वाले हैं, तो 4 days के अंदर सॉल्व हमको लग रहा है कि हो जाएगा। होने के बाद भी हम तो डॉक्टर के पास जाएंगे, फीडबैक देना है, और मतलब क्या है क्या नहीं है वो भी एक है। लेकिन एक चीज़ हम ज़रूर बोलेंगे कि अभी हम इसको स्कूल नहीं भेजेंगे, क्योंकि डॉक्टर के पास से जब मुझे ये मिल जाएगा कि हाँ माई चाइल्ड इज़ क्योर ओवर, देन एंड देन हम इसको स्कूल नहीं भेजने वाले। 3 days हम रखेंगे, फिर आफ्टर दैट स्कूल भेजेंगे, क्योंकि ये पेरेंट्स के मेंटेलिटी के ऊपर डिपेंड करता है। कि कुछ कुछ पेरेंट्स को लगता है कि मेरे बच्चे को हुआ है, तो हम देखे हैं मार्केट पे जाके लोगों से बात करते हुए हम देखे हैं, और मतलब हाँच रहा है, खास रहा है, चाहता है कि सबके ऊपर स्प्रेड हो जाए, ऐसा भी माइंड का लोग आज भी है और बहुत ज़्यादा है। तो इसमें से ठीक से नॉलेजेबल होना चाहिए, एडुकेशन रखना चाहिए, लाइफ में अपना जो इमोशन है बैलेंस पे रखना चाहिए। कोई भी प्रॉब्लम अराइज हो रहा है, किसी दूसरे के वजह से हो रहा है या फिर खुद का क्या है, कहाँ हम हैं, उधर से कहाँ पे अपग्रेड कर सकते हैं, ये देखना बहुत ही ज़रूरी है। तो इसमें हम बोलना चाहेंगे कि एक पेनफुल सोर होता है जो गले में इसका हुआ था, रैश निकलता है, और मतलब थोड़ा बहुत हैंड पे आया था, 2-3-4 पैर पे भी 3-4 करके आया था, फिर इसका दबाई तो चल रहा है। फीवर मतलब क्या बोले, ज़्यादा फीवर नहीं था, लेकिन एक टेम्परेचर जो होता है ना, एक ड्राउजीनेस वाला, वो इसमें था। तो 1 to 2 weeks में ये क्लियर अप होता है। नॉट नेसेसरी फॉर द चिल्ड्रेन टू स्टे एट होम अंटिल द रैश इज गॉन। तो ये भी मतलब बोल रहे हैं नेशन वाइड चिल्ड्रेंस हॉस्पिटल, उन लोगों का जो कहना है। तो और कीप योर चाइल्ड होम फ्रॉम स्कूल और चाइल्ड केयर अंटिल दे हैव गॉन 24 आवर्स विदाउट अ फीवर एंड अ माउथ। मेरे बेटे का जो हुआ था फीवर, तो उसका वेरी वेरी मतलब जस्ट उसको मतलब थोड़ा सा ब्लिस्टर ये सब दिखाई दिया था। तो आप लोग तो जानते हो हमको मतलब पूरा हर एक चीज़ में, एंड कभी कभार मुझे लगता है ये मतलब मेरे ऊपर ज़्यादा हेक्टिक हो रहा है, कभी कभार लगता है कि नहीं, आई एम रियली सो ब्लेसफुल फॉर गॉड के हर एक टेंशन जो है लाइफ का हम खुद ही झेलने के लिए हम मतलब आज रेडी है आगे बढ़ने के लिए। एक एक करके स्टेप आगे बढ़ने के लिए हम अपने आप को रेडी करते जा रहे हैं, फियर को हम ओवरकम कर पा रहे हैं। तो मेरे पहले वाला क्लिप्स में देखोगे आप लोग के फेस में मेरा एक फियर है, तो आफ्टर आई डेवलप माई माइंडफुलनेस इसके बाद और बेटे को देखने के बाद इसका भी डेवलप हो रहा है, अच्छा हो रहा है। तो इससे मेरा जो फियर वाला पार्ट है ओवरकम करने का, वो भी मेरा डेवलप हो ही रहा है। तो इसमें एक चीज़ बोलना चाहेंगे कि जो खाना है, हम जो इंडियन सिस्टम में मेरे बेटे को खाना दे रहे थे, इसमें एकदम से माइल्ड टाइप ऑफ थिंग्स दे रहे थे, जैसे कि इसको स्पिनच दिए, स्पिनच डॉक्टर बोले थे जो एलर्जेटिक है, जैसे कि एग हो गया, फिर जो कांकरा बोला जाता है, जो प्रॉन है, ये सब जो एलर्जेटिक है, फिर बैंगन जो है, ब्रिंजल, ये सब देने के लिए मना कर दिए थे। इंटरनेशनली ब्रिंजल को शायद बोला जाता है वेज, कुछ वेज मीट नहीं, वेज मीट तो वो मतलब दूसरा वाला जैकफ्रूट को बोला जाता है। खैर जो भी है, ये वाला जो चीज़ है आपको बस कुछ पुडिंग टाइप ऑफ थिंग्स, ठंडा जो होता है, मिल्क देते हैं, हम मिल्क देते हैं, अभी हम स्मूदी बनाए थे वो भी उसको दिए, क्योंकि वो स्पिनच से बनाना देके बनाए थे, तो वो वाला हम उसको दिए। और बोल रहे हैं कि सॉल्ट वाटर से गार्गिल करने के लिए, लेकिन गार्गिल तो बच्चा कर नहीं पा रहा है, सॉल्ट का सोडियम जब इसके मतलब अंदर जा रहा है तो इचिंग हो रहा है, इरिटेशन हो रहा है। हाँ, तो ये सब चीज़ हम ऑब्जर्व किए बच्चे में। तो आप लोगों के साथ शेयर करना था, मेरे लाइफ में ये फर्स्ट एक्सपीरियंस था, आई हैव लर्न सो मच लेसन अबाउट दैट, और आई होप मेरा बच्चा जो है वो भी इससे कुछ लेसन उसको मिला। हम जब भी उसको मना करते थे कि रोड चलते हुए ऐसे डॉग्स को, पपीज़ को या फिर कैट को आप मतलब पास मत लेके आओ, लेकिन वो सुनते नहीं थे, अभी से शायद कॉन्शियस हो जाएगा। तो बस यही है। ओके, ये वाला ब्लॉग हम ज़्यादा एक्सटेंड नहीं करने वाले, आज का हम ये वाला ब्लॉग यहीं पे ख़त्म कर रहे हैं। तो सी यू नेक्स्ट, सी यू सून, टेक केयर ऑल, बाय, हैव अ नाइस डे, हैप्पी रहिए, सेफ रहिए, हंसते रहिए और प्यार बरसाते रहिए।